अनदर वीडियो। तो गाइस मैं आज आपको टकाटक सिखाने वाला हूँ। इसका नाम क्रैकल है और ये 1990s की गेम पे वो हुआ था, बना था। तो ये दोबारा वापस आ गए। वैसे बैन हो गया था लेकिन दोबारा वापस आ गए। तो कांच वाला आप अपने रिस्क पे ही लेना। तो अब मैं आपको बताती हूँ ये कैसे करना है। तो गाइस आपको इस ये दोनों जो हैं आपका अक्सर इस तरह आता है, लेकिन आपको इस तरह ऊपर करना है। और ये देखें इस तरह, ये नीचे नहीं होना चाहिए। ये जो है आपकी इंडेक्स फिंगर, इसको यहाँ नीचे लिखना है और ये जो है ये ऊपर रखना है, बिल्कुल इस तरह से ऊपर। तो फिर आप इस तरह करेंगे, बैलेंस आपको बना के रखना है। इस तरह करते करते बीच बीच में आपको इस तरह आराम से करते रहना है। अभी मेरे से भी नहीं हो रहा, लेकिन चलो एक और ट्राई करते हैं। तो आपने ये करना है। और एक और चीज़, इसकी एक और गेम है, वो मैं आपको भी करके दिखाता हूँ। ये देखिए, इसको आपने ये करना है इस तरह, ठीक है। ये आसान गेम है, लेकिन आप इस तरह भी कर सकते हैं। ये इस तरह घुमा के इसको ऊपर से इस तरह। तो ये एक और गेम है। और चलिए मिलते हैं किसी और दिन। बाय बाय।